नमस्कार, मैं चंदन कुमार और आप देख रहे हैं जेबी न्यूज नेटवर्क। इस वक्त हम मौजूद हैं गोड्डा के रेलवे स्टेशन में। और रेलवे स्टेशन जो है झारखंड का पहला ग्रीन रेलवे स्टेशन बनने जा रहा है, वो है गोड्डा रेलवे स्टेशन। और अमृत भारत स्टेशन के तहत जो है यहाँ पर जो है युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। बहुत ही कम समय में आपको देखने को मिलेगा कि ये रेलवे स्टेशन का जो है कायाकल्प हो चुका है। आपको बता दें, सुविधा के तौर पर यात्रियों के लिए, जो दिव्यांग यात्री हैं, जो सीनियर सिटीजन है, जो इसके हाइट जो है स्टेशन का, ट्रेन पर अगर आप चढ़ते हैं तो हाइट, काफ़ी हाइट में ये रेलवे स्टेशन बनाया गया है। इसी को लेकर जो है सीनियर सिटीजन और दिव्यांग लोगों के लिए जो है अमृत भारत स्टेशन के तहत एक्सलेटर का भी व्यवस्था किया गया है, जो हमारे जस्ट पीछे आप देख सकते हैं। साथ ही अति अत्याधुनिक सुविधा से लैस ये स्टेशन का जो है निर्माण किया जा रहा है, जिसमें वेटिंग के लिए, वैसे तो रूम का व्यवस्था किया जाता है और सब स्टेशन में, लेकिन यहाँ पर वेटिंग के लिए जो है ग्रीन पार्क का भी व्यवस्था किया जा रहा है, जिसमें हरे हरे पेड़ पौधों के साथ जो है ग्रीन ग्रास भी जो है नीचे जो बिछाया जा रहा है, कि अगर ट्रेन अगर लेट हो, 1 घंटे या 2 घंटे लेट हो, तो लोग वहां पर भी बैठकर जो है अपना टाइम पास कर सकते हैं। साथ ही वीवीआईपी वेटिंग रूम का भी व्यवस्था किया जा रहा है। शौचालय का व्यवस्था यहाँ पर नहीं था, लेकिन अमृत भारत स्टेशन के तहत जो है यहाँ पर शौचालय का भी व्यवस्था किया जा रहा है। साथ में ही वाईफाई से जो है पूरा स्टेशन को लैस किया जाएगा अमृत भारत स्टेशन के तहत। और भी बहुत सारी सुविधाएं हैं, जैसे कि पार्किंग का सुविधा हो गया, वेटिंग रूम हो गया, ग्रीन स्टेशन के तहत जो है रंग बिरंग के जो है पेड़ पौधे भी यहाँ पर लगाए जाएंगे। साथ ही सीनियर सिटीजन के लिए एक्सीलेटर का भी व्यवस्था है। ऐसे ही तमाम तरह के जो है सुविधा से लैस झारखंड के सबसे पहला रेलवे स्टेशन ये गोड्डा होने वाला है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ की तैयारी जो है युद्ध स्तर पर चल रहा है, और बहुत ही जल्द जो है आपको रेलवे स्टेशन का एक नया लुक आपको देखने को मिलेगा।